अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? वेलकम टू कुकिंग भाईजान। आज की डिश का नाम है चिकन चंगेज़ी। इसे बनाना बहुत आसान भी है और इसकी क्वांटिटी भी काफ़ी हो जाती है। और इसका जायका आप बनाएंगे तो जानेंगे। जैसा इसका नाम है वैसा इसका जायका भी है। मेरे तरीके से बनाइए, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। तो नई नई डिशेस के लिए कुकिंग भाईजान के साथ बने रहिए, चैनल को फॉलो करते रहिए। अगर बढ़ाना चाहते हैं अपने खाने की शान तो देखते रहिए कुकिंग भाईजान। तो शुरू करें। मैं बनाऊंगा 800 ग्राम चिकन का। चिकन के पीसेस को आप नॉर्मल साइज़ में कट कर लीजिएगा। चिकन को हमें मैरिनेट करना है, इसलिए इस तरह से इसमें गैशेस लगा लीजिएगा, जिससे क्या है कि मसाले चिकन में अच्छे से जज्ब हो सकें। मैरिनेशन के लिए इसमें डालेंगे 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून नमक आप अपने जायके के हिसाब से कर सकते हैं। बाकी 1 टेबल स्पून विनेगर यानी कि सिरका, अगर नहीं है तो आप 1 नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट 1 टेबल स्पून सरसों का तेल। जी हाँ, ये बहुत ज़रूरी है, इसे स्किप मत कीजिएगा। बाकी थोड़ी सी सूखी मेथी और तकरीबन 2 से 2.5 टेबल स्पून दही। और लास्ट में 1/2 टीस्पून फूड कलर, इसी रेस्टोरेंट स्टाइल लुक देने के लिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लीजिए, ये मिक्स हो चुका है। चंगेज़ी की ग्रेवी में क्या क्या डलेगा वो भी आप देख लीजिए। 800 ग्राम चिकन के लिए मैंने 2 प्याज को कट किया है। ये देखिए, इतनी बड़ी प्याज मैंने ली है। इसके अलावा 4 बड़ी वाली हरी मिर्च। अगर आपके पास छोटी हरी मिर्च हो, क्योंकि वो तेज़ होती है, तो आप 3 ही लें। देखिए, ये वाली हरी मिर्च मैंने काटी है। मैंने शिमला मिर्च यानी कैप्सिकम ली है, कोई आधी से थोड़ी सी ज़्यादा। चंगेज़ी इसके बिना बन ही नहीं सकता। और 2 बड़े साइज़ के टमाटर। आपको मैं दिखा नहीं सकता क्योंकि मेरे पास 2 ही टमाटर थे, वही मैंने काट दिए। अब इन्हीं सबको ग्राइंडर में एक साथ डाल करके ग्राइंड कर लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। अब एक पैन में थोड़ा ऑयल डालेंगे, अबाउट 1/2 कप। ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे 1 टीस्पून ज़ीरा, 2 बड़ी इलायची और 4 लौंग। 2 मिनट इन्हें फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से। अब जो प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च हमने ग्राइंड की थी, है ना, उसे बड़े संभल कर खुद को बचाते हुए ये देखिए इस तरह से ऑयल में पलट देंगे। इसे एक बार मिक्स कर देंगे और इसका पानी खुश्क होने तक पकने देंगे। अब दूसरे पैन में थोड़ा ऑयल डालें, करीब 4 टेबल स्पून। ग्रेवी को मैं कवर कर देता हूँ क्योंकि इसको पकने में टाइम लगेगा। अब ये जो मैरिनेटेड चिकन है, इसे ऑयल में डाल देंगे। इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स और चिकन के सभी पीसेस को इवनली पैन में फैला देंगे। इसे हम मीडियम हाई फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक चिकन से निकला हुआ जो पानी है ना, वो भी खुश्क ना हो जाए। अब इसे कवर करके 5 मिनट पकने देंगे। दूसरे बर्नर पे ग्रेवी भी पक रही है, उसमें हम क्या क्या डालेंगे वो भी देख लीजिए। यह हैं 5 काजू और बादाम। इन्हें हम ग्राइंड करेंगे। आधा टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा ज़ीरा और आधा टेबल स्पून से थोड़ी सी कम जायफल और जावित्री, आधा टेबल स्पून गरम मसाला और आधा टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च, 1.5 टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर। हो सकता है कुछ व्यूअर्स को शायद जायफल जावित्री का ना पता हो, उनको मैं दिखा देता हूँ। ये है जायफल, ये देखिए, और ये है जावित्री, फूल की पत्ती जैसी दिखती है। तो चलिए चिकन को खोलकर एक बार देख लेते हैं। देखिए कितना पानी इसमें से रिलीज़ हुआ है। इसे एक बार पलट देंगे ताकि सारे पीसेस इवनली कुक हो सकें। बीच बीच में दूसरे बर्नर पे जो ग्रेवी पक रही है उसमें भी चम्मच चलाते रहेंगे। अब चिकन के पीसेस को पैन में थोड़ा साइड कर देंगे ताकि इसका पानी जल्दी खुश्क हो सके और चिकन जल्दी से गले भी नहीं। देखिए, काजू बादाम मैंने ग्राइंड कर लिए हैं। ये सब मसाले हम ग्रेवी में डालने वाले हैं। अब ग्रेवी को भी देख लेते हैं कि कैसी है। इसका पानी ड्राई हो चुका है।
इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, काजू और बादाम और बाकी सभी मसाले। नमक आप अपने हिसाब से डालें हमेशा। इन सबको अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर देंगे। देखिए दूसरे बर्नर पे चिकन भी पक रहा है, उसे भूल मत जाइएगा। अब इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी। आप क्वांटिटी अगर बढ़ाना चाहें तो पानी थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं, बट क्या है कि ऑथेंटिक जो चिकन चंगेज़ी वो थोड़ा थिक ही होता है। इसे मिक्स करने के बाद 5 मिनट मीडियम हाई फ्लेम पर पकने देंगे। चलिए अब चिकन को भी देख लेते हैं कि क्या पोजीशन है। तो लीजिए चिकन रेडी है। इसका पानी खुश्क हो चुका है देखिए, और सिर्फ ऑयल ही रह गया है। तो इसमें एक बार अच्छे से चम्मच चला देंगे, चूल्हे को कर देंगे बंद और इसे कवर करके 2 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसे हम बाद में ग्रेवी में डालने वाले हैं। 5 मिनट के बाद ग्रेवी में ऐड कर देंगे देखिए 2 से 2.5 टेबलस्पून दही, इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। कुछ लोग चिकन चंगेज़ी में टमाटो केचप भी डालते हैं, ऊपर से चाट मसाले भी डालते हैं, तो उसकी वजह से क्या है कि चिकन चंगेज़ी थोड़ा खट्टा हो जाता है। इसमें क्या है कि टमाटर पहले ही काफ़ी होते हैं, ऊपर से हमने जब इसको मैरिनेट किया था उस वक्त इसमें विनेगर डाला था, या आप नींबू भी डालेंगे, फिर इसमें दही भी आएगी, तो उसके बाद इसकी ज़रूरत नहीं रह जाती चाट मसाला की और केचप की। दही को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे चिकन। वाह देखिए देखने में कितना यमी लग रहा है ना, और खाने में तो होगा ही इंशाल्लाह। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर मैं ऐड कर रहा हूँ इसमें आधा कप पानी। फिर से एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए और कवर करके 5 मिनट पकने दीजिए। बीच में 3 मिनट के बाद गैस को कर दीजिए लो पॉइंट पर। देखिए हमारा चिकन चंगेज़ी ऑलमोस्ट रेडी है। देखिए इसका टेक्सचर देखिए कितना दानेदार है ना, बिल्कुल असली चिकन चंगेज़ी बना रहा हूँ आपके लिए। बस लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे 1 टीस्पून गरम मसाला और आधा टेबलस्पून सूखी हुई मेथी। इसे थोड़ा मसल कर इस तरह से इसमें डाल देंगे और थोड़ा संभल कर मिक्स करिएगा ताकि चिकन के पीसेस टूट ना जाएं। देखिए चिकन भी कितना अच्छे से गल गया। हालांकि ये सीने का पीस है जो बहुत ही टाइट होता है, बट देखिए कितना सॉफ्ट हो चुका है। आप गैस को कर दीजिए बंद, कवर करके 5 मिनट के लिए इसे छोड़ दीजिए और उसके बाद सर्व कीजिएगा। आप इसे बनाइएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि मेरी नई वीडियो की अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। चलिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।